दोस्तों जल्द से जल्द आज ही अपने नोट्स पीडीएफ का प्रिंट आउट करवाइए। अब मात्र ₹1 पर पेज, वो भी फास्टेस्ट डिलीवरी के साथ। तो आज का वर्ड ऑफ द डे इस प्रकार है। काम करते करते आंखें सूज गई, लेकिन आज तक मेरे हाथ में कैंची है ही। तो आइए जानते हैं कपड़े काटने वाली कैंची। कपड़े काटने वाली कैंची को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं फैब्रिक सीजर। नेक्स्ट है कमर दर्द। कमर दर्द को इंग्लिश में क्या कहते हैं? विक्स की गोली लो, वो तो खिचखिच है। कमर दर्द को कहते हैं बैक पेन। नेक्स्ट है खीर। खीर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं खीर। नेक्स्ट है खरबूजे। बूझे, खरबूजे को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं कैंटालूप। नेक्स्ट है खेत। खेत को इंग्लिश में क्या कहते हैं? खेत को इंग्लिश में कहते हैं फार्म। नेक्स्ट है खिचड़ी। खिचड़ी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? खिचड़ी को इंग्लिश में कहते हैं सीरियल। नेक्स्ट है खांसी। खांसी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? खांसी को इंग्लिश में कहते हैं कफ। कफ। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। मिलते हैं अगले